Hi friends, on continuation of session number 1, chapter number 9, coordination chemistry. In this session we'll discuss some basic definitions और कुछ terminology आज discussion करने वाले हैं. सबसे पहला point है what actually means by coordination entity. अब coordination entity क्या होता है, जो हमने last session में discuss किया था, capital box के अंदर रहने वाली चीज, that is called complex or coordination entity. देखिए, the central metal atom or ion and ligands form a coordination entity. For example, COCl3 NH3 thrice, this complete in capital box is a coordination entity, in which cobalt ion is surrounded by 3 ammonia molecule and 3 chlorine molecule. Another example, NiCO4, nickel is associated with 4 CO molecule. PtCl2 ammonia 2, that is Pt is associated with 2 chlorine 2 ammonia. FeCN6-4, Fe is associated CN6 and CONH3-6+3. So यहाँ पे हमने सारे complexes देखे. देखिए, this is neutral, इसके ऊपर कोई charge नहीं है. जिसके ऊपर minus charge है, that is anionic complex. जिसके ऊपर plus charge है, cationic complex. ये सभी species को बोला जाएगा coordination entity. Now, second and third definition के ऊपर जाते हैं. Second is central atom or ion, और third है ligand. This is a simple कि रमेश कहां पे रह रहा है, महेश के घर के सामने. तो महेश कहां रह रहा है, रमेश के घर के सामने. So basically central atom और ion and ligand का भी वही है, जो central element के साथ जुड़ता है उसको क्या बोलेंगे, ligand. Ligand जिसके साथ जुड़ता है उसको क्या बोलेंगे, central element. देखिए, in a coordination entity, the atom or ion to which a fixed number of ions, neutral molecule are attached, are called central atom or ion. Basically, ये neutral or fixed ion का मतलब क्या हुआ, ligand. In a coordination entity, the atom or ion to which, जिसके साथ, fixed number of ions or neutral molecule are attached, are called central atom or ion. For example, the central atom or ion in the coordination entity NiCl2H2O4. तो Ni क्या बन जाएगा आपका, central atom. Cl2NH2O बन जाएगा आपका ligand. COCl ammonia 5. CO means cobalt is your central element or atom. ClNH3 5, ये बन जाएंगे आपके ligand. यहाँ पे Fe आपका central atom and CN आपका ligand. देखिए, NiCO+3 and Fe+3 respectively, ये बन गए आपके central ions. The central atom or ions are also referred as Lewis acid. MCQ में one marker में पूछा गया question, central atom is also known as Lewis acid, since they accept the electron pair from the ligand. 11th standard acid base concept chapter number 7 के अंदर third acid base principle था, that is Lewis acid. अब ligand के बारे में discussion करते हैं. The ions or this neutral molecules bound to the central atom or ion in the coordination entity are called ligands. For a species to act as ligand, it can donate at least one pair of electron to the central atom. ML chemistry एकदम clear chemistry है. Metal कभी भी कोई electron share नहीं करने वाला है. Metal has to come with at least one pair of electron, that is called as unidented ligand. Unidented means donation. Uni means one. So यहाँ पे clearly बताया है, at least one pair of electron के साथ तो आना ही पड़ेगा. Once again, फिर से ligand का definition देखते हैं. The ions or the neutral molecule bound to the central atom or ion in the coordination entity are called ligands. For a species to act as ligand, it can be donated at least one pair of electron to the central atom. The atom of this ligand, which is directly bonded to the central atom or ion, is called coordination atom or donor atom. Example for the ligand, ligand कौन कौन से होंगे? So वो negative charge हो सकते हैं, positive charge हो सकते हैं, neutral भी हो सकते हैं. Cl, Br, Fi, these are the example of ligands. तो ये सारी स्पीशीज जब सेंट्रल एटम के साथ जुड़ती है तब जाके कॉम्प्लेक्स बनता है. तो ये बन गया मेटल, ये बन गया लिगेंड. मेटल लिगेंड केमिस्ट्री नोन एज कोऑर्डिनेशन एंटिटी. तो दिस आर रियली वेरी इंट्रोडक्टरी टर्मिनोलॉजी. कोऑर्डिनेशन एंटिटी क्या होता है, तो जो बॉक्स के अंदर होता है दैट इज कोऑर्डिनेशन एंटिटी.
सेंट्रल एलिमेंट एंड लिगैंड। अब इन डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं टाइप्स ऑफ लिगैंड के बारे में। सो आफ्टर कंप्लीशन ऑफ सेंट्रल मेटल एंड लिगैंड विल स्टार्ट विद द नेक्स्ट पार्ट दैट इज कॉल्ड टाइप्स ऑफ लिगैंड। बेस्ड ऑन द नंबर ऑफ डोनर एटम्स ऑफ दिस लिगैंड that bind to the central metal ion or atom, ligands are classified as follow. Means, जो भी ligand होगा अगर वो one pair of electron के साथ जुड़ेगा तो that is called as unidented, unidonation of electron, that is unidented ligand. अगर जो वो दो pair of electron के साथ, means two pairs of electron के साथ जुड़ेगा तो that is called as bidented ligand, then tridented ligand, और उसके बाद जितने भी हुए उस सभी को बोलेंगे पोली। पोली मींस मैनी, पोली डेंटेड लिगैंड। तो इन अवर सिलेबस पोली डेंटेड लिगैंड इज बेस्ट एग्जांपल अवेलेबल है, दैट इज EDTA, इथिलीन डायमाइन टेट्रा एसिटेट आयन। डिस्कशन करेंगे बट स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले व्हाट एक्चुअली मींस बाय यूनिडेंटेड और मोनोडेंटेड लिगैंड, व्हाट एक्चुअली मींस बाय बाइडेंटेड लिगैंड, एंड देन वी मूव ऑन टू दिस पोली डेंटेड लिगैंड। Monodented or unidented ligand, a ligand that binds to the central atom or ion through a single donor atom is said to be unidented ligand, that is Cl minus Br minus I minus OH minus NH3 H2O CN minus CN minus SCN minus and etc. So this is entitled as monodented ligand. Now what actually means by bidentate ligand? Bidentate ligands means वो दो टाइप से अटैक करेंगे, यहाँ पे नाइट्रोजन और ये नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन मिलके एक सेंट्रल एटम के साथ जुड़ेंगे। सो यहाँ पे अटैचमेंट क्या होगा, एक ही एटम के साथ, समझिए Cl सीधा मेटल के साथ जुड़ेगा, Br जुड़ेगा, I जुड़ेगा, OH जुड़ेगा, H2O के अंदर O जुड़ेगा, अमोनिया के अंदर N जुड़ेगा, CN minus, NC minus, SCN minus, fine. बट बाइडेंटेड लिगेंड के अंदर क्या है, लिगेंड में से दो एटम सेंट्रल मेटल के साथ जुड़ेंगे, दैट इज बाइडेंटेड लिगेंड और डाइडेंटेड लिगेंड। अ लिगेंड दैट बाइंड्स द सेंट्रल एटम थ्रू टू डोनर एटम, टू डोनर एटम मींस दो एटम एक एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे और सेंट्रल मेटल के साथ जुड़ेंगे। कौन कौन से, तो ये देखिए नाइट्रोजन के ऊपर नॉन बॉन्डिंग पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, दूसरा नाइट्रोजन जिसके ऊपर नॉन बॉन्डिंग पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। वंस अगेन अ लिगेंड दैट बाइंड्स टू द सेंट्रल एटम टू द टू डोनर एटम इज कॉल्ड बाइडेंटेड लिगेंड। This is ethane 1,2 diamine or ethylene diamine, that is NH2, CH2, CH2, NH2. Note that ethylene diamine, ये पूरा का पूरा हर बार लिखना, इसके जगह पे हम शॉर्टकट लिखेंगे EN. EN का मतलब ethane 1,2 diamine और ethylene diamine. Likewise, oxalate ion OX ऐसे लिखते हैं generally. Oxalate ion का मतलब C2O4-2. This is minus 2, C2O4-2. So oxalate ion generally OX से represent होता है, that is C2O4-2. C2O4 oxalic acid क्या होता है, COOH, उसमें से H चला गया, देखिए COO-, that is C2O4-2. So ये हो गया आपका bidentate ligand. उसके बाद next आएगा, that is polydentate ligand. Poly का मतलब क्या होगा, एक से ज्यादा जगह से attachment होगा। पोली नेम इटसेल्फ सजेस्ट मैनी, और यहां पे हम डिस्कशन करने वाले हैं 3 and 6 का एग्जांपल। सबसे पहले डिस्कशन करेंगे 3 के लिए, दैट इज ट्राइडेंटेड लिगेंड आल्सो, बट मेनी टाइम इट्स आल्सो रिफर्ड एज अ पोलीडेंटेड, एंड उसके बाद 6 हेक्साडेंटेड लिगेंड, 6 जगह से, 6 साइट है जहां से वो जुड़ेगा सेंट्रल मेटल से, सो दैट्स व्हाई इट इज नोन एज हेक्साडेंटेड लिगेंड, दैट इज अंडर एंटाइटल एज पोलीडेंटेड लिगेंड। So let's start with the polydentate ligand, a ligand that binds to the central atom through more than two donor atom is called polydentate ligand. Best example, triethylamine ammonia. So basically N, ammonia means NH3, अब एक H को replace किया, देखिए CH2, CH2, CH3 से, so basically CH2, CH2, NH2, N, दूसरा CH2 CH2 NH2 एंड फिर से एक H CH2 CH2 NH2। सो बेसिकली अमोनिया के तीन प्रोटॉन को रिप्लेस किया CH2 CH2 NH2 से, सो दैट्स व्हाई इट्स N CH2 CH2 NH2 होल थ्राइस, ट्राइथाइलामाइन अमोनिया, परफेक्ट।
सो ये हो गया आपका ट्राइडेंटेड लिगेंड, भी बेसिकली बोला जाता है बट इट्स कॉमनली नोन एज पॉलीडेंटेड लिगेंड. इथिलीन डायमाइन टेट्राएसीटेट आयन दैट इज EDTA4-. स्ट्रक्चर देख लीजिए, स्ट्रक्चर गुड सेट के अंदर इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, बहुत बार पूछा गया हुआ है. नाम क्या है? इथिलीन, वहीं से स्टार्ट करो. इथिलीन डायअमाइन, डायअमाइन टेट्रा एसीटेट आयन. एसिटिक एसिड का मतलब CH3COOH, बट यहां पे एसीटेट आयन है मींस H निकल दिया है. CH2COO-, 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 CH2COO-. सो ये हो गया टेट्रा एसीटेट आयन दैट इज इथिलीन डायअमाइन टेट्रा एसीटेट आयन RH2-. इथिलीन CH2CH2 एन CH2COO-, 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 CH2COO-. सो दिस इज ऑल अबाउट योर इथिलीन डायमाइन टेट्रा एसीटेट आयन. इट इज ऑल्सो नोन एज हेक्साडेंटेड लिगेंड. क्यों? क्योंकि छह साइड से जुड़ेगा. छह साइड कौन कौन सी? तो दो नाइट्रोजन और चार ये रही. सो टोटल सिक्स साइड्स आर अवेलेबल फॉर बाइंडिंग. इट कैन बी बाइंड थ्रू टू नाइट्रोजन, नॉन बॉन्डिंग पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, एंड फोर ऑक्सीजन, -. टू सेंट्रल मेटल आयन एंड एज फॉर एग्जाम्पल दिस. परफेक्ट. लास्ट टॉपिक के बारे में लिगेंड के अंदर पढ़ते हैं, दैट इज कॉल्ड एम्बिडेंट लिगेंड. एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल, सर नाम सुना हुआ है? यस, चैप्टर नंबर 10 हेलो अल्केन हेलो एरिन के अंदर हमने पढ़ा था, जिसके पास टू न्यूक्लियोफिलिक सेंटर होता है जो दोनों तरफ से जुड़ सकता है, CN एंड NC. यस, दैट इज योर बेस्ट एग्जाम्पल, NO2, NO2 एंड ONO. सो हियर इन केस ऑल्सो दिस इज ऑल्सो नोन एज एम्बिडेंट लिगेंड. का मतलब सेंट्रल मेटल के साथ जुड़ने वाला लिगेंड, अगर उसके साथ दो साइट है तो वो बन जाएगा एम्बिडेंट लिगेंड. दे आर यूनिडेंटेड लिगेंड विच कंटेन मोर देन वन डोनर एटम. वंस अगेन, दे आर यूनिडेंटेड लिगेंड्स विच कंटेन मोर देन वन डोनर एटम. दे कैन कोऑर्डिनेट थ्रू टू डिफरेंट एटम्स. एग्जाम्पल्स ऑफ सच लिगेंड आर NO2-, CN-, SCN-, CNO-. दिस आर द एग्जाम्पल. NO2 आयन कैन कोऑर्डिनेट आइदर थ्रू बाय नाइट्रोजन और थ्रू विथ ऑक्सीजन टू सेंट्रल मेटल और एटम. इफ डोनर एटम इज नाइट्रोजन, वी ऑलवेज राइट NO2. याद कीजिए फिर से चैप्टर नंबर 10, वहां पे भी वही करता. अगर N से जुड़ता था NO2-, N कॉल नाइट्रीटो, इसके ब्रैकेट कैपिटल N. कैपिटल N मीन्स अटैचमेंट, किसके साथ जुड़ा हुआ है. एंड इफ इट इज एसोसिएट विथ ओ, वी रिटर्न एज ONO-, इज कॉल्ड एज नाइट्रीटो. फाइन, दैट इज कॉल्ड ओ. ओ से लिंक कैच है. सिमिलरली SCN कैन कोऑर्डिनेट थ्रू द सल्फर एटम, मीन्स वो हम लाइन बताएंगे एस से, दैट इज थायोसाइनेटो. एंड जो अगर नाइट्रोजन से हुआ तो नाइट्रोजन से बॉन्ड बनाएंगे तो दैट इज कॉल्ड आइसोथायोसाइनेटो. सो दिस इज ऑल अबाउट योर एम्बिडेंट लिगेंड. अब बोर्ड में 2 या 3 साल पहले पूछा था एम्बिडेंट लिगेंड, और लोगों ने जल्दबाजी में एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल का पूरा डेफिनेशन लिख के आ गए, क्योंकि सबसे पहले वर्ड पढ़ लिया एम्बिडेंट तो उनको लगा कि यार एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल ही है. बट पीछे भी पढ़िएगा, ये एम्बिडेंट लिगेंड पूछा है या फिर एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल पूछा हुआ है. दोनों का मीनिंग ऑलमोस्ट सेम है बट दोनों डिफरेंट ही. ये कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री है, वो न्यूक्लियोफिलिसिटी है और न्यूक्लियोफिलिक अटैक के बारे में है. सो बेसिक कंसेप्ट आर सेम बट एप्लीकेशंस आर डिफरेंट. तो वो चीज याद रखिएगा, एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल पूछा है या फिर एम्बिडेंट लिगेंड पूछा हुआ है. सो लिगेंड के अंदर का लास्ट टॉपिक, व्हाट एक्चुअली मींस बाय किलेटिंग लिगेंड. किलेटिंग लिगेंड किसको बोलेंगे? डाई और पॉलीडेंटेड लिगेंड्स कैन बाइंड टू द सेंट्रल एटम थ्रू टू और मोर डोनर एटम्स एंड फॉर्म रिंग कॉम्प्लेक्सेस. जस्ट बिकॉज द लिगेंड जो जुड़ने वाला है वो 2 या 2 से ज्यादा एटम के साथ सेंट्रल मेटल के साथ जुड़ता है. सो डेफिनेशन फिर से पढ़े, डाई और पॉलीडेंटेड लिगेंड कैन बाइंड विद द सेंट्रल एटम थ्रू टू और मोर डोनर एटम्स एंड फॉर्म्स रिंग कॉम्प्लेक्सेस. सच कॉम्प्लेक्सेस आर कॉल्ड किलेट्स एंड सच टाइप ऑफ लिगेंड्स आर सेड टू बी द किलेटिंग लिगेंड. कॉम्प्लेक्स कंटेनिंग किलेटिंग लिगेंड्स आर मोर स्टेबल देन दोस ऑफ द यूनिडेंटेड लिगेंड. फिर से याद रखिएगा, दिस इज मोर स्टेबल. क्यों? क्योंकि अटैचमेंट दो के साथ है, इसीलिए द
The complex COEN3 plus 3 is chelating. Ethane 1,2-diamine EN is the chelating ligand. उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा? डिस्कशन करते हैं. COEN thrice. This is the structure of COEN thrice plus 3. This is CO central element EN. Ethane 1,2-diamine, that is ethylene diamine. तो ये देखे दो अटैक है. तो this becomes a ring like structure. दूसरा EN यहां पे एक और रिंग जैसा बनेगा और यहां पे. So this is called chelating complex. And this ligand EN is entitled as chelating ligand. So this is called chelating complex. And this is known as chelating ligand. So this is the structure of COEN3 plus 3. So this is all about your today's session. लिगेंड के बारे में डिस्कस किया और कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी के बारे में डिस्कस किया. और भी टर्मिनोलॉजी कुछ बाकी है. सो फर्स्ट सेशन के अंदर यही टॉपिक आगे कंटिन्यूएशन करेंगे. सम बेसिक डेफिनेशंस और टर्मिनोलॉजी. दिस इज ऑल अबाउट योर टुडेज सेशन.